दोस्तों अगर आपके गांव के आसपास ये पेड़ दिखे तो जरा ध्यान से देखिए, क्योंकि ये है शहतूत का पेड़ और इसकी जो बाहरी छाल होती है उसे सर्दियों में तोड़ा जाता है। पुराने वैज्ञ कहते थे शहतूत की छाल शरीर से बलगम और सूजन निकालने में मदद करती है। यही नहीं, ये खांसी, दमा और मूत्र संबंधित तकलीफों के लिए भी बेहद असरदार होती है। गाँव में लोग इसकी छाल को धोकर उबालते थे और इसमें थोड़ा आंवला या हजारदाना डालकर काढ़ा बनाते थे। ये काढ़ा सर्दी जुकाम से बचाता है और शरीर को अंदर से साफ करता है। बस ध्यान रहे इसे ज्यादा मात्रा में ना ले। तो ध्यान रखिए, शहतूत की छाल कोई आम चीज नहीं बल्कि प्रकृति की अनमोल